ये बताइए, सबसे पहले ये बताइए, तुम्हें चक्कर आते हैं सर्वाइकल कितने टाइम से था तुम्हें? ये काफी दिनों से, मतलब कितने टाइम? करीबन 5-6 महीने हो गए मेरे ख्याल से, 6 महीने से है? ज्यादा हो 8-9 महीने हो गए। 8-9 महीने करीबन, 4-5 महीने? 8-9 महीने करीब। 8-9 महीने। उससे पहले कोई हल्का हल्का रहता है यहाँ पे? पहले दर्द रहता था मेरे, दर्द अब बिल्कुल खत्म है, दर्द नहीं है। नहीं, अब नहीं। पहले ये बताओ, जैसे 5-6-8-9 महीने से पहले ये हल्का हल्का दर्द रहता था? हाँ चक्कर 8-9 महीने से आ रहे हैं तुम्हें? हाँ, चक्कर तो आते थे। अच्छा, इसमें कहाँ कहाँ दिखाया था आपने? मैंने तो सब जगह दिखाया, अपना आपका नोएडा का भी बुलंदशहर, दिखाया, बुलंदशहर भी दिखाया, और? मथुरा भी दिखाया, और? हापुड़ भी दिखाया, और सब जगह दिखाया, किसी से कोई फर्क ना अच्छा, क्या बोलते थे? सब कोई तो कह रहा है ऑपरेशन होगा, कोई कह रहा है कुछ होगा, अच्छा, ऑपरेशन नहीं बोल रखा आपने? मना कर दिया। अच्छा, और क्या नाम है, दवा खाते रहो और चलते रहो। तो तुम जिंदगी कैसे जी रहे थे? जिंदगी क्या, बस मुर्दों की तरह जिंदगी थी। मुर्दों की तरह। तो ये बताइए, हमने ट्रीटमेंट दिया, बहुत आराम है, हाँ, तो तुम ये हमारे लिए क्या कह रहे थे जब ट्रीटमेंट दे रहे? बहुत आराम बाबूजी, आपने अपनी जिंदगी बचा ली हमारी। जिंदगी बचा दी। अच्छा, ये सर्वाइकल से इतने परेशान थे? बहुत ज्यादा। ये कौन है आपके? ये हमारे दोस्त हैं, ये बेटा है। ये बेटा है। अब ये पापा ठीक बता रहे हैं तो अच्छा लग रहा है आपको? हैं? बहुत बहुत अब शुक्रिया दोस्त आपका। दोस्त जी, तुम्हारे सही बता रहे हैं बिल्कुल। तो ठीक लग रहा है? बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर ना साहब। कोई दिक्कत आई ना मुझे जब से। बहुत अच्छा, अच्छा लगा। यार रहने वाले कहाँ के हैं? बुलंदशहर। बुलंदशहर के। एमआरआई क्या करा रखे हैं तुमने? हमारा ये एक ही कराई थी। एक ही तो है। एक पहले भी बता रहे, एक पहले भी कराई हाँ, थी? ये एक कराई थी। इसमें सर्वाइकल आया तुम्हारा। अब हमारे ट्रीटमेंट से खुश है? बिल्कुल, बहुत बहुत। अच्छा, और लोगों से क्या रिक्वेस्ट कर सकते हैं हम हमारे? तो ये चाहेंगे कि किसी डॉक्टर पे के बजाय यहाँ दिखा लो तो ज्यादा बढ़िया, किसी पे मतलब लुटने से कोई फायदा नहीं। अच्छा, ये बता, हमारा कैसे पता चला आपको यहाँ? ये वीडियो देखी। वीडियो देखी। वीडियो देखी आपने? जी, बेटे ने इनको ना। अच्छा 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 अच्छा। तो मतलब ये कोई फेंक या नहीं नहीं कुछ नहीं, नहीं, ऐसा कुछ नहीं। विश्वास का इलाज है, कोई दिक्कत नहीं कहीं पे। विश्वास होता है, मैंने कर विश्वास, सकता हूँ, हाँ, है ना? विश्वास। जब तुम कितने बड़े टेंशन में, मैं ठीक हुआ ना? बहुत ज्यादा टेंशन। यूं कह दे के सल्फाज की गोली ला दो, है? खा लूं। सल्फाज की गोली ला दो, खा लूं, बस काम। अच्छा जी, हाँ, हाँ बहुत ज्यादा। ये सही बता रहे हैं? हाँ बिल्कुल, मैं तो कह रहा हूँ। अच्छा, तुम्हें कितना परेशान करते हैं? हाई पर रहे। पूरा घर परेशान रहता होगा इनसे? ज्यादा परेशानी करने वाले यही हैं, कमाने वाले यही हैं। और ये टेंशन में जाए पूरे? ऐसा है बाबूजी, ऊपर वाला खैर घर तो ऊपर वाला चलाता है, लेकिन मेरे रहने से कम 50 आदमियों का परिवार चलता है। और तुम ही बीमार हो रही? नहीं बीमार। 8-9 महीने से परेशान। इसमें तो बहुत लॉस हुआ। आज मुझे रात को दिक्कत हुई थी मुझे, फिर मैंने कि मैं डॉक्टर साहब के पास जाऊँ, मैं कहीं ना जा रहा, मैंने वहीं जाऊँगा, वहीं देखो। अच्छा, ये क्या नाम है, तुम्हें तो बहुत लॉस में चले गए तो? बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा तब करीबन 7-8 लाख रुपए तो कर जाओगे मुझे। 7-8 लाख रुपए खर्चा। चलो, तुम दोबारा सब मस्त रहो, अपने काम वाम करो, कोई परेशानी हो हमारे पास, ठीक है? खुश है साहब आप? बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब।